डेली डेड होती हैं और डेली दोबारा से रीजनरेट भी होती हैं। तो आँख एक अलग कोशिका से बनी हुई है, हमारा बोन एक अलग कोशिका से बना हुआ है, बाल हमारा एक अलग सेल से बना हुआ है, हमारा लीवर एक अलग सेल से बना हुआ है, हमारी स्किन एक अलग सेल से बने हुए, सबकी संरचना सेल से ही होती है और डेली सेल्स टूटती और बनती भी हैं। आफ्टर एज के 40-50 क्या होता है कि सबसे पहले हमारा सेल डैमेज होता है बॉडी का। सबसे पहले जब हमारे सेल डैमेज होंगे तो हमारी कोशिकाएं डैमेज होती हैं। जब हमारी कोशिकाएं डैमेज, तो टिश्यूज जिसको कहते हैं, हमारे टिश्यूज डैमेज होते हैं। जब हमारे टिश्यूज डैमेज होंगे तो हमारे ऑर्गन्स इफेक्टिव होने शुरू हो जाते हैं। ये प्रोडक्ट डायरेक्टली आपके सेल्स पे काम करता है, आपके सेल को रीजनरेट करता है। जब आपका सेल रीजनरेट होगा तो ऑटोमेटिक है कि हमारी कोशिकाएं भी अच्छी होंगी, टिश्यूज हमारे बेहतर होंगे। जब टिश्यू हमारे अच्छे होंगे तो हमारी बॉडी में जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं वो मजबूत हो जाएंगे। तो जाहिर सी बात है आपकी बीमारियां धीरे धीरे कम होती चली जाएंगी और इससे बहुत ज़्यादा इफेक्ट लोगों को मिल रहा है। बहुत सारे चैलेंजिंग केस अब बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे डिस्कशन किया था। हमने 3rd स्टेज 4th स्टेज के कैंसर पे भी रिजल्ट लिया है, हमने डायबिटीज़ के उस लेवल पे भी रिजल्ट लिया है जहाँ पे 500 का लेवल क्रॉस हो तो उसको हम लोगों ने नॉर्मल लाया है। बोन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम, यहाँ तक कि जो बंदा 5 साल से पैरालिसिस है, आज वो जो पॉटी नहीं जा सकता था, आज वो वॉल पकड़ के अपना वॉशरूम भी जा रहा है, अपनी नित्य क्रिया को भी कर रहा है। आज हमारा एक नेपाल से रिजल्ट लोग यहाँ डिस्कशन कर रही थी, एक मैडम की मेमोरी लॉस हो गई थी उस बेबी की, उसको याद नहीं होता था कि मैंने साइकिल भी चलाया है कभी, आज उसकी मेमोरी इस प्रोडक्ट से वापस आई है। तो ऐसे बहुत सारे चैलेंजिंग केस हम ले रहे हैं जो कि मेडिकल साइंस में ये मिरेकल है सर, और इसका उपयोग सभी लोग कर रहे हैं। हाँ, मेरा नाम विनोद लोहरा है, जो हम भैंसमुंदो गांव के हैं, भांडरा प्रखंड, लोहरदगा जिला। ये मेरा बाबू का किडनी में छोट बड़ हो गया था, उसके बाद वही दवा चलाए जो नहीं क्या हो रहा था उसके बाद बच्चा के साथ, ये बताइए। हाँ, उठने बैठने तो नहीं सक रहा था, जो मतलब कुर्सी में एनी टाइम बैठा लिया सब कर रहा था। अभी स्कूल उसको साफ जा रहा है, सब अच्छा सा, अभी तो लोग सब ठीक है ठाक से, अभी तो ठीक है, चलने भूलने सब पा रहे हैं। क्या खिलाएं आप इसको, दिखाइए उसको, उल्टा के उल्टा के। ये दवा को तो प्रयोग किए 55 दिन तक, 55 दिन के बाद में अभी मेरा लड़का तो ठीक है और सोच रहे हैं कि 1 महीना का और खिलाएंगे, तो बाद में अभी तो लोग तो कोई दिक्कत नहीं हुआ है। ठीक है, चलिए चलो कट कर। थैंक यू। जी आपका नाम क्या है? अच्छा, तो आपको पहला की जानकारी किसके द्वारा मिली थी? ये हमारा भांचा दमान। अच्छा, भांचा दमान से। तो आप इसका यूज़ कब से कर रहे हैं, कितने महीने हो गए? 4 महीने हो गए। 4 महीने हो गए यूज़ करते हुए, अभी 5वां चल रहा है। तो पहले इनको कितना ब्लड लगता था? 2 बॉटल लगता था। अब कितना बॉटल लगता है? अभी तो नहीं लग रहा है, अभी एक भी नहीं लग रहा है, सिर्फ आपको 4 महीने हुए हैं। हाँ। अच्छा, और बच्ची अभी स्वस्थ है बिल्कुल? हाँ, ठीक है। और क्या प्रॉब्लम है आपको इसमें? सिकलिन का प्रॉब्लम है। अच्छा, तो सर जी बच्चे से क्या अभी मिल सकते हैं क्या, जो छोटी सी बच्ची है जो बताए थे? बिल्कुल, कल पिताजी का ही शांत बहुत है। अच्छा, हाँ ठीक है, एक काम करना ना, हाँ सोई नहीं उठेगा फिर परेशान करेगा। वैसे भी अभी सो उठ के आई थी, देखिए। अच्छा, बच्ची अभी सोई हुई है। चलो कोई नहीं सर जी, आप तो कम से हम पिता हैं, बता दें ये रिजल्ट है, आप रिजल्ट हमें दिखाए हैं। बिल्कुल हम ये रिजल्ट देखना चाहेंगे कि कौन से हॉस्पिटल से इसका इलाज हुआ है सर जी? इन्हीं को दे दो, खोल के दिखा दो कुछ। ये कौन से? सृष्टि चिकित्सालय। हाँ बिल्कुल, आप हमें रिजल्ट दिखाइए आप आके, है ना, हम आपके पास चले जाते हैं। बिल्कुल, ये सिकलिंग का रिपोर्ट है ये। अच्छा, ये कौन सा हॉस्पिटल से हुआ है? अच्छा, सृष्टि चिल्ड्रन हॉस्पिटल से हुआ है। अच्छा, ये रिपोर्ट है? हाँ, ये सिकलिंग का रिपोर्ट है। जी, पॉजिटिव आया ना? हाँ। और ये भी रिजल्ट है। हाँ। अच्छा, बच्ची एडमिट भी थी क्या? बच्ची एडमिट थी हॉस्पिटल में? हाँ, एडमिट था। कितने दिन तक का एडमिट थे? वो 7 दिन था। 7 दिन तक एडमिट था। और अपेला खाने के बाद अभी बॉटल खून चढ़ाने की जरूरत नहीं है? नहीं से पड़ा है। अच्छा, ये बच्चे की रिपोर्ट्स हैं, तो पॉजिटिव बता रहे हैं 8.9। अच्छा, इस चीज़ को खाकर ठीक हुआ? हाँ। अच्छा, है ना मेरे पास, ऐसे ही है ना? हाँ यही है। लाना दिखाना, लाना। नहीं बिल्कुल सेम है। उनके साथ एक फ़ोटो ले लें सर जी। आप बिल्कुल, ये अपेला है,
इसको सिर्फ 3 से 4 महीना खाए हैं इनके बच्चे और बताया गया है कि सिकलिन का पूरा बीमारी खत्म हो गया। सिकलिन जैसे पहले भयंकर सिकलिन बीमारी से जैसे भयंकर बीमारी से निजात पा गए हैं। इतना बड़ा और अचीवमेंट बहुत बड़ी बात है। पहले इनको 2 बॉटल लगता था, हर 2 बॉटल लगता था ब्लड लगाने पे, लेकिन अब बताया जा रहा है कि जैसे कि अभी ब्लड की ज़रूरत ही नहीं होती। छोटी सी जो बच्ची है अभी सो गई है। और मैं कमल सिंह हूँ। मेरे पापा का नाम प्रेम सिंह है। मैं यहाँ आपके राजनगर में रहता हूँ। मुझे कई सालों से सिकलिंग और शरीर के दर्द से जूझना पड़ रहा था, जिससे मेरा तबीयत भी बार बार ख़राब होता था और ट्रीटमेंट चल रहा था, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हो रहा था। फिर मेरे दोस्तों से मुझे अपेला वैल्यू लाइफ की जानकारी मिली और मैं इसे 2 मंथ से खा रहा हूँ और मेरे शरीर में अच्छे से परिवर्तन हुआ है। मेरे शरीर का पूरा दर्द हट गया है और ब्लड भी अच्छे से बन रहा है, भूख भी अच्छे से लगती है। इसलिए वेलवे लाइफ थैंक यू, वेलवे लाइफ थैंक यू। साइंस की दुनिया में नई रिसर्च हो रही है, तरक्की के नए पायदान ढूंढे जा रहे हैं। शरीर के हर हिस्से की उपयोगिता पर खोज जारी है। ऐसी ही एक संजीवनी है जो हर किसी के शरीर में मौजूद है और इसे फ्यूचर ऑफ मेडिसिन कहते हैं, क्योंकि इससे ऐसी लाइलाज बीमारियों को ठीक किया जा सकता है। इस संजीवनी का नाम है स्टेम सेल। क्या है स्टेम सेल की करामाती ताकत का फॉर्मूला और कैसे ठीक होंगी स्टेम सेल से लाइलाज बीमारियां, जानेंगे आज के जागो इंडिया। हमारे लिए एक खोज ही नहीं बल्कि हमारे लिए एक वरदान है, जिसका आप उपयोग करके अपनी लाइफ को बहुत अच्छी तरह से जी सकते हैं। और हमारी बॉडी में बहुत सारे ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिनका हम ट्रीटमेंट करवा के परेशान हो चुके हैं। फाइनली हम लाखों रुपए खर्च करने के बाद हमें रिजल्ट नहीं मिला है। तो ये बहुत ही अच्छा मील का पत्थर है, जिसके द्वारा आप अपनी बॉडी में होने वाली बहुत सी प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं। ये साइंटिफिक प्रूफ भी हो चुका है। आइए मैं इसकी जानकारी देने से पहले कुछ विशेष जानकारी और आपको देना चाहूँगा। स्टेम सेल की मैं बात करूँ तो हो सकता है कुछ लोगों ने इसकी जानकारी ली होगी, बट जिन लोगों ने फर्स्ट टाइम इस शब्द सुना है उनके लिए मैं बता दूं, स्टेम सेल एक बच्चा जब गर्भ में रहता है तो एक अम्बिलिकल कॉर्ड के द्वारा जुड़ा रहता है, जिसे गर्भनाल कहा जाता है। पहले के समय में कुछ वर्षों तक इसे काट के फेंक दिया जाता था, बट अभी कुछ समय से भारत देश में इसी का बैंक भी खुल चुके हैं। स्टेम सेल बैंक कहा जाता है। अब देख सकते हैं यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 स्टेप्स में दिया गया है। यहाँ पर फाइनली अम्बिलिकल कॉर्ड में एक लिक्विड पाया जाता है जिसे स्टेम सेल कहते हैं। इसे 196 डिग्री सेल्सियस में रखा जाता है और इन द फ्यूचर यदि बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उस सेल का उपयोग किया जा सकता है। दोस्तों आगे हम चर्चा करते हैं ह्यूमन बॉडी इज बीइंग कलेक्शन ऑफ द सेल। हमारी सेल्स के बारे में यहाँ पर चर्चा करते हैं। हमारी सेल जो होती है, बहुत सारी सेल मिलकर टिश्यू का निर्माण करती है, बहुत सारे टिश्यू मिलकर एक ऑर्गन का निर्माण करते हैं और बहुत सारे ऑर्गन मिलकर एक सिस्टम का और बहुत सारे सिस्टम मिलके एक बॉडी का निर्माण करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, स्टेम सेल का यूज बताया गया है बहुत अच्छे तरीके से। मिलिए मल्होत्रा परिवार से। कुछ ही दिन पहले इस परिवार में एक नन्हा सदस्य शामिल हुआ है। मम्मी पापा को इसके भविष्य की चिंता इसके जन्म से पहले ही हो गई थी, तभी तो इन्होंने बच्चे के जन्म के समय इसके स्टेम सेल्स सुरक्षित रखवा दिए। स्टेम सेल्स खून में मौजूद वो सेल्स होते हैं जिसके जरिए बच्चे के शरीर का निर्माण होता है। इन स्टेम सेल्स को बैंक में सुरक्षित रखवाने का मकसद है कि आगे चलकर इस बच्चे को अगर किसी ऐसी बीमारी ने जकड़ा जिसका इलाज ट्रांसप्लांट से ही मुमकिन है, तो यही स्टेम सेल्स बच्चे के लिए संजीवनी साबित होंगे। साथ ही ये स्टेम सेल्स यदि स्टेम सेल आपकी रखी हुई है
तो यदि कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, जस्ट यहाँ पर एक प्रॉब्लम के बारे में बताया गया है, ऑप्टिक नर्व आई के बारे में यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर प्रॉब्लम आने के बाद यदि स्टेम सेल आपका स्टोर है तो आप स्टेम सेल को एक विशेष पदार्थ में रखकर इसे यदि ग्रोथ करवाते हैं और उसे ट्रांसफर कर देते हैं डैमेज वाली जगह पे, फाइनली आप वहां पर बहुत अच्छा रिपेयर कर सकते हैं। इस तरह से आप स्टेम सेल का यूज होता हुआ है। यहाँ पर स्ट्रोक थेरेपी के बारे में बताया गया है कि कैसे यहाँ पर स्टेम सेल का यूज किया जा सकता है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं स्टेम सेल का यूज है। स्टेम सेल के द्वारा विभिन्न प्रकार की जो भी कोशिकाएं हैं, है ना, और जो भी ऑर्गन्स है उसमें जो भी प्रॉब्लम्स आती है उसको यहाँ पर से ठीक किया जा सकता है। अपने बच्चों के भविष्य के लिए माँ बाप उनके जन्म के समय पैसे जमा करते हैं ताकि बड़ा होने पर ये पैसे उनके काम आ सके, लेकिन अब कई माँ बाप अपने बच्चों के जन्म के वक्त एक और इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। ये इन्वेस्टमेंट है बच्चे के खून का, जो आगे चलकर न सिर्फ उसके बल्कि पूरे परिवार को कई लाइलाज बीमारियों से दूर रखेगा। अब यहाँ पर हम चर्चा करेंगे डबल स्टेम सेल के बारे में। क्यों? क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनका स्टेम सेल फाइनली बैंक में तो रखा नहीं गया है, तो उन लोगों के लिए क्या, तो उसी का बहुत ही जबरदस्त आंसर है डबल स्टेम सेल, जो कि अपेला प्रोडक्ट तैयार किया गया है डबल स्टेम सेल के माध्यम से। ये हमारे बहुत ही जबरदस्त और डायनेमिक साइंटिस्ट डॉक्टर फ्रेड जूली हैं, इन्हीं की लैब में तैयार किया गया है डबल स्टेम सेल। ये कंपनी के सर्टिफिकेशन है, प्रोडक्ट का सर्टिफिकेशन है अपेला का। यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी आवश्यक सर्टिफिकेट हैं सारे के सारे यहाँ पे दिए गए हैं। अब मैं इंग्रेडिएंट की बात करता हूँ। फाइटोसेल टेक्मोलिस डोमेस्टिका, ये बहुत ही महत्वपूर्ण इंग्रेडिएंट है ग्रीन एप्पल। इसी के द्वारा ही यहाँ पर डबल स्टेम सेल तैयार किया गया है। ये कॉम्बिनेशन है इन्हीं के, ये जितने भी आपको फ्रूट्स दिख रहे हैं इन्हीं का यूज करके ही अपेला बनाया गया है। और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा मोर देन 200 डिसीज डिसऑर्डर्स ट्रीटमेंट बाय द फाइटो स्टेम सेल। आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे ढेर सारी ऐसी बीमारियां हैं जिनका इलाज तो पॉसिबल है, बट सबके लिए पॉसिबल नहीं है। और मतलब बोलना चाहिए कि एक लिमिटेशन है कि आप उसके बाद उसका इलाज नहीं कर सकते हैं। और कुछ गरीब तबके के ऐसे लोग भी रहते हैं जो इनका इलाज भी नहीं करा पाते हैं, लेकिन स्टेम सेल के द्वारा काफ़ी कम खर्च में और बहुत अच्छा रिजल्ट ले सकते हैं। और यदि विश्वास की बात करें, यदि आपने 100% बिलीव किया तो आप इसका बहुत ज़्यादा चमत्कार, यदि आप सर्च करते हैं तो ढेर सारे ऐसे शख्स, ऐसे लोगों का वीडियोस आपको नज़र आ जाएगा जिन्होंने इसका उपयोग करके काफ़ी फ़ायदा उठाया। अब मैं अपने प्रोडक्ट अपेला पे आता हूँ। अपेला प्रोडक्ट में यहाँ पर 2 ग्राम के सैसे दिखाए हुए हैं। यहाँ पर इसके लेने के तरीके की मैं बात करता हूँ तो ये हमारी टंग है, टंग के जस्ट नीचे सबलिंगुअल एरिया में लिया जाता है। मतलब टंग के नीचे सिर्फ सैसे को ओपन करना है और पूरे सैसे में जो भी 2 ग्राम का इंग्रेडिएंट है पाउडर फॉर्म में है, इसे जस्ट टंग के नीचे पे यहाँ पे रखना है। ऑटोमेटिक सलाइवा में घुलकर 4 से 5 मिनट में पूरी तरह से हमारी बॉडी में ऑब्जर्व कर लिया जाता है। इसके बाद इसे लेने के बाद सिर्फ ये ध्यान रखना है, आधे घंटे तक हमें कुछ भी खाना पीना नहीं है। लेकिन आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको पानी ज़्यादा पीना है। हाँ, एक और चीज़ बताना चाहूँगा इम्पोर्टेंट, किडनी पेशेंट या जिनका डायलिसिस चल रहा है या जिनका भी ऑर्गन ट्रांसप्लांट हुआ है, वो अपने चिकित्सक से एक बार मिलकर इस विषय पे ज़रूर चर्चा कर लें, क्योंकि जो भी ऑर्गन हमारी बॉडी पे बाहर से प्रत्यारोपित किए जाते हैं उनके लिए विशेष सावधानी है, और जो जिनका डायलिसिस चल रहा है उनके लिए वो पानी उतना ही पिए। अब हम क्या करेंगे, मैं आपको एक सिचुएशन बताऊंगा जिसको आपने इमेजिन करना है, और उसके बाद में अगर अंदर से आवाज आए तो खुल करके सेलिब्रेट करना है।
मतलब अपनी सीट पे उछलना है, कूदना है, तालियां बजानी है, हंसना है, रोना है, जो मन कर रहा है वो करना है, लेकिन खुल के करना है। अपनी आंखें बंद कर सकते हैं आप लोग। तो सिचुएशन ये है कि हर एक की लाइफ में कोई ना कोई एक ऐसा सपना होता है जिसके लिए वो जी रहा होता है, जो उसके मन में होता है कि अगर ये सच हो गया तो बस मजा आ जाएगा यार, लाइफ में मजा आ जाएगा। आपकी लाइफ में वो कुछ भी हो सकता है। हो सकता है कोई वर्ल्ड टूर पे जाना हो, आप कहो कि यार लाइफ में एक बार मेरे को वर्ल्ड टूर पे जाना है। हो सकता है कोई बहुत छोटा सा सपना हो कि एक मेरा अपना घर हो जहां पर मेरी फैमिली हो, मेरे पेरेंट्स हो, किराए का ना हो, अपना घर हो जहां पर मैं सबके साथ में हूं और खेल रहा हूं, चाहे छोटा सा हो, 1 बेडरूम का हो, 2 बेडरूम का हो, लेकिन अपना घर हो। वो हो सकता है कि मेरा अपना एक बिजनेस हो जहां पर मैं बैठा हूं, मेरा कैबिन हो और बाकी सब पूरी टीम हो और मैं अच्छे से एक बिजनेस कर रहा हूं। कुछ भी हो सकता है। तो जो भी है आपका वो सपना, उसको याद करने की कोशिश करो और अपने आप को इमेजिन करो उस सिचुएशन में कि अगर आपका सपना है वर्ल्ड टूर का, तो इमेजिन करो आप स्विट्जरलैंड में हो अपनी फैमिली के साथ में और आप घूम रहे हो। अगर बिजनेस है तो इमेजिन करो आप एक चेयर पे बैठे हो जहां पर आसपास पूरी आपकी टीम बैठी है और आप मीटिंग ले रहे हो, आगे का प्लान बना रहे हो कि मैं क्या करूंगा। आपको एक चीज और समझनी है कि इस टाइम पे वो पावर जो सपने को सच कर सकती है, सिर्फ वो एक पावर, चाहे आप उसको भगवान बोलो, चाहे एनर्जी बोलो, चाहे बिलीफ बोलो, चाहे कुछ भी बोलो, वो अभी इस मोमेंट में आपको देख रही है, आपको देख रही है। तो अब जो लोग आंखें खोलने के बाद में अपने पूरे मन से सेलिब्रेट करने वाले हैं, उनका वो सपना सच होगा। जो बेमन के करेंगे उनका कभी नहीं होगा। मेरे से लिखवा करके रख लो, इस चीज की गारंटी मैं देता हूं कि अगर आप उसको सेलिब्रेट करने लग गए तो ऑटोमेटिकली सच हो जाएगा। अगर रोज इस चीज को करने लग जाओ, अपने आप ही हो जाएगा, आपको कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। तो अपनी आंखें खोल सकते हैं और सेलिब्रेट कर सकते हैं। ये जो बेवकूफी वाली चीजें लगती है ना, इसी में जिंदगी छुपी है। बाकी सब तो सिर्फ मरे हुए लोग हैं, बाकी सब मरे हुए हैं। अगर हम जिंदगी जी रहे हैं, जिंदगी किस लिए मिली है? जीने के लिए ना। बैठ करके उदास होकर के अपना टाइम गिनने के लिए तो नहीं कि हाँ अब 20 साल बचे हैं जिंदगी के, अब 10 साल बचे, अरे 5 रह गए, अरे 5 दिन रह गए यार, तब जागेंगे क्या? तब करेंगे इस तरीके से सेलिब्रेट? सपने में ही सही आपका सपना सच तो हुआ। बहुत बड़ा मूवमेंट है यार, बड़ा मूवमेंट है, बड़ा मूवमेंट है। बस इस फीलिंग को पकड़ करके रखना है। लाइफ में कहीं पर भी आप हो, एक चीज सोची हुई थी, ये चीज हो गई, गाने लगाए और धनाधन सेलिब्रेट कर रहा हूं, मजा आ गया, जी लिया जिंदगी, बस यही है जिंदगी।